ये है दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी। जी नहीं, ये शुतुरमुर्ग नहीं बल्कि केसौरी नामक पक्षी है। ये पक्षी सामान्य रूप से उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और ये डायनासोर का वंशज है। जी हाँ दोस्तों, इस पक्षी की पूरी बॉडी डायनासोर की तरह दिखती है। हालांकि ये पक्षी है पर ये उड़ नहीं सकता, बल्कि 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी ज़्यादा तेज़ दौड़ सकता है। ये स्पीड इसे दुनिया के सबसे तेज़ दौड़ने वाले जानवरों में से एक बनाती है। आमतौर पर ये पक्षी फ्रूट्स खाते हैं, लेकिन इसके अलावा ये कीड़े, मछली और मरे हुए जीव भी खाते हैं। इस पक्षी के मजबूत पैरों में लगे हुए नाखून 4 इंच तक बढ़ सकते हैं, जो किसी भी जानवर या इंसान को बुरी तरह घायल कर सकते हैं।